to all of you. So today we are practicing yoga for better sleep. So sit in any comfortable position, Sukhasana, Padmasana, Ardha Padmasana. Then both hands on your knee in Jnana Mudra. 1 to 3 times long deep breath. Inhale and exhale. One time Om and 3 times Shanti. Shanti, Shanti, Shanti. Slowly joint your both palm, front half on your chest. Namaskaram to your favorite God, your teachers and your parents. Rub your both palms and place it on your eyes. Blink your eyes 1 to 3 times. Gently open your eyes, front half on your palms. Then नमस्ते सभी को. नाउ हम स्टार्ट करते हैं बेसिक स्ट्रेचिंग. पहले हम सेटिंग में स्ट्रेचिंग करेंगे. बोथ हैंड्स ऑन योर मैट लाइक दिस. इनहेल, रेज योर हैंड्स अप while exhaling, hands down. Inhale, hands up. Exhale, hands down. सांस भरते हुए अपने हैंड्स को ऊपर की ओर खींचेंगे. While exhaling, hands down. Slow and deep breath. सांस छोड़ते हुए हैंड्स को डाउन करें. Inhale, hands up. Then joint your both palms and hold here 1 to 10 count and look up the ceiling. Hold it 1, 2, normal breathe, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. While exhaling, hands down. Now, आप अपने राइट हैंड को अपने मैट पे रखेंगे राइट साइड एंड रेज करेंगे अपने लेफ्ट हैंड को. बेंड टू दी राइट साइड. इनहेल, आप लेफ्ट हैंड को रखेंगे अपने लेफ्ट साइड मैट पे एंड रेज करेंगे राइट हैंड को. स्लोली बेंड टू दी लेफ्ट साइड. While inhaling up, exhale down to the right side. Inhale up. While exhaling, bend to the left. Inhale, hands down. अब अपने लेफ्ट हैंड को फ्रंट पे रखेंगे. देन राइट हैंड बैक पे, बैक साइड. देन ट्विस्ट करेंगे. लुक बैक. 1. सेम अदर साइड. 2. साइड चेंज. 3. Side change. 4. Side change. 5. And hold here 1 to 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. एक अच्छा सा ट्विस्ट करेंगे अपने अपर रीजन पे. धीरे से सेंटर पे लाएंगे अपनी गर्दन को. सेम अदर साइड करेंगे एंड लुक बैक. अच्छा तो ट्विस्ट करें एंड होल्ड हियर 1 to 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. इनहेल सेंटर एंड दोनों हैंड्स को अपने मैट पे रखेंगे. देन अपने पैरों के बीच में आपको गैप करना है लाइक दिस. अपने हैंड्स को सामने रखना है. एक्सहेल करते हुए आपको जितना नीचे जा सकते हैं नीचे जाना है. इनहेल, हैंड्स अप. व्हाइल एक्सहेलिंग, गो फॉरवर्ड एंड सामने देखना है आपको. इनहेल अप. While exhaling, go forward and hold here 1 to 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Inhale, hands up and look at the ceiling. Hold here 1 to 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. While exhaling, hands down. अपने दोनों लेग्स को सामने लेके आएंगे. रिलैक्स करेंगे. Long deep breath. Inhale and exhale. धीरे से वापस आ जाएंगे. नाउ फर्स्ट अपने राइट लेग को साइड में रखेंगे लाइक दिस एंड देन राइट हैंड को रेज करेंगे घुमाते हुए. अपने राइट सिन बोन से अपने हैंड को घुमाते हुए पीछे की ओर ले जाएंगे. देन रेज करेंगे अपने लेफ्ट हैंड को. while exhaling, go forward and then try to touch your chin to knee and chin to chin. Inhale up. While exhaling, go forward. Inhale up. While exhaling, go forward. Inhale up.
While exhaling, go forward and hold here 1 to 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Inhale up. अब अपने राइट हैंड को रेज करते हुए आपको while exhaling बेंड करना है लेफ्ट साइड, अपने लेफ्ट वाले लेग के सामने की ओर आपको साइड वाइज बेंड करना है बॉडी को, सांस छोड़ते हुए होल्ड करेंगे 5 सेकेंड्स. 1, 2, 3, 4, 5. इनहेल, वापस आएंगे यहीं से. अब अपने राइट लेग को सीधा करेंगे, धीरे से अपने लेफ्ट लेग को बेंड करते हुए साइड में रखेंगे एंड देन रेज करेंगे लेफ्ट हैंड को, अपने लेफ्ट लेग को ग्रिप करेंगे, लॉक करेंगे हैंड से. रेज योर right hand up, then while exhaling go forward. 1, inhale up, while exhaling down. Inhale up, while exhaling go down. Inhale up, exhale down. Last, inhale up, while exhaling go forward and hold here 1 to 5 seconds. Normal breathe. 1, 2, 3, 4, 5. अब अपने लेफ्ट हैंड को रेज करेंगे, देन स्लोली बेंड टू दी राइट साइड एंड होल्ड हियर 1 to 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. इनहेल, वापस अपने लेग, दोनों लेग्स को सामने की ओर फैला लीजिए. लॉन्ग डीप ब्रीथ, रिलैक्स करेंगे 1 to 3 टाइम. लॉन्ग डीप ब्रीथ. धीरे से अपने दोनों पैरों को मिलाते हुए अपने जस्ट पास में लाएंगे, अपने पेरिनियम पार्ट से लगाने की कोशिश करेंगे लाइक दिस. ओके, बोथ फिट्स टुगेदर एंड देन लॉक योर फिंगर्स, ग्रिप योर फिट्स, सिट इन भद्रासना. बटरफ्लाई करेंगे, अपने लेग्स को अप एंड डाउन करें एंड देन कीप योर बैक एंड नेक स्ट्रेट. आपकी रीढ़ की हड्डी एंड गर्दन एक लाइन पे होनी चाहिए. लेग्स को अप एंड डाउन करें अच्छे से. Now, both hands on your knee. And while exhaling down, knees को प्रेस करेंगे मैट की तरफ, मैट से लगाने की कोशिश करेंगे like this. Inhale up, while exhaling down, up, down. Inhale up, exhale down. One more time. Inhale up, while exhaling down and hold here 1 to 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. धीरे से वापस आ जाएंगे, अपने दोनों लेग्स को रिलीज करें, सामने की ओर फैला दीजिए एंड देन शेक योर लेग्स. अब अपने पैरों के बीच में आपको गैप करना है. आप जितना गैप कर सकते हैं आप गैप करना है. अपने राइट हैंड से, लेफ्ट हैंड से राइट बिग टो को ग्रिप करना है, देन पीछे की ओर आपको ट्विस्ट करना लाइक दिस. 1, सेम अदर साइड. 2, साइड चेंज. 3, side change. 4, side change. 5 and hold here 1 to 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Center, same other side. 1, 2, 3, 4, 5. धीरे से वापस आ जाएंगे. अब अपने दोनों बिग टोज को ग्रिप करना है. धीरे धीरे आप अपने बॉडी को नीचे लेके जाएंगे. आप जितना लेके जा सकते हैं जाएंगे. एक्सेल करते हुए ड्रॉप कर दीजिए एंड होल्ड करेंगे यहीं पे. आपको नॉर्मल ब्रीथ करना है, अपनी सांस को रोकना नहीं है. होल्ड करें. 1, 2, 3, 4, 5. धीरे से वापस आ जाएंगे एंड देन रिलीज करें. हैंड्स को पीछे रखेंगे. लॉन्ग डीप ब्रीथ. इनहेल एंड एक्सेल. ओके, नाउ कपालभाति प्राणायाम का अभ्यास. नाउ बोथ हैंड्स ऑन योर नी इन ज्ञाना मुद्रा. इनहेल डीपली, exhale completely. One more time. Inhale. एक्सलेशन के साथ स्टार्ट करेंगे. 20 काउंट्स. आपको एक राउंड में 20 स्ट्रोक्स लगाने हैं. कंप्लीट एक्सेल. रिलैक्स करें.
हमने फर्स्ट प्राणायाम की टेक्निक जो हमने सीखी, फर्स्ट हमने कपालभाति किया। वैसे कपालभाति प्राणायाम नहीं है, पर हम प्राणायाम ही से लोग बोलते हैं। कपालभाति इज ए पार्ट ऑफ षट कर्म। सो सेकेंड ब्रीथिंग टेक्निक हम सीखेंगे। आप कपालभाति के 3 राउंड्स आप कर सकते हैं। वे हमने वन स्ट्रोक में 20 राउंड किए हैं, आपको 2 राउंड्स और कंप्लीट करने हैं। सो सेकेंड प्राणायाम टेक्निक हम सीखेंगे भस्त्रिका प्राणायाम। भस्त्रिका प्राणायाम में आपको फोर्सफुली इनहेल एंड फोर्सफुली एक्सलेशन होना चाहिए। सो फर्स्ट सिट इन एनी कंफर्टेबल पोजीशन, सुखासना, पद्मासना, अर्ध पद्मासना, बोथ हैंड्स ऑन योर नी इन ज्ञाना मुद्रा। इनहेल डीपली, exhale completely, inhale deeply, exhale completely। स्टार्ट करेंगे। इनहेल, रिलैक्स करें। तो अभी हमने किया भस्त्रिका प्राणायाम। आपको भस्त्रिका प्राणायाम आप चाहे तो लगभग 5 मिनट्स तक स्टार्टिंग में कर सकते हैं। तो जैसे हमने फोर्सफुली इनहेल किया, फोर्सफुली एक्सहेल, आपको 1 राउंड में लगभग आपको तब तक करना है जब तक आपको थकान ना महसूस होने लगे। तो नेक्स्ट प्राणायाम टेक्निक हम सीखेंगे अनुलोम विलोम प्राणायाम। फर्स्ट राइट हैंड से बनाएंगे प्रणव मुद्रा। आपके इंडेक्स फिंगर एंड मिडिल फिंगर आपके थंब से पास लगी हुई होंगी, लाइक दिस। Then first lock your right nostril, eyes closed. Inhale from left. Exhale from right nostril. Inhale from right. Exhale from left. Inhale from right. Exhale from right nostril. Inhale from right. Next, sit in वज्रासना। राइट फीट को अपने राइट बटक्स के नीचे रखेंगे, लेफ्ट को लेफ्ट के नीचे, एंड सिट इन वज्रासना। बोथ हैंड्स ऑन योर नी इन ज्ञानम, बोथ हैंड्स ऑन योर नी। Long deep inhale and exhale. First sit in Vajrasana. First breathing exercise, dog breathing. Now अपने दोनों हैंड्स को जमीन पे रखेंगे, like this. अपने स्ट्रेच करना है, अपने टंग को इनहेल करें, एक्सेल करते हुए अपने टंग को बाहर करेंगे। देन आपको टंग स्ट्रेच करने के बाद एक्सेल करते रहना है, like this. Inhale, exhale down. इनहेल, धीरे से वापस आ जाएं। रिलैक्स करेंगे। सेकंड राउंड के लिए अपने आप को तैयार करें। इनहेल, एक्सेल करते हुए नीचे जाना है। आपको फोकस करना है, जब आप एक्सेल करेंगे तो आपका पूरा फोकस आपके एब्डोमेन मूवमेंट्स पे होना चाहिए, लाइक दिस। एक्सेल, टंग को स्ट्रेच करेंगे, बाहर निकालेंगे।
वापस आ जाएं। रिलैक्स करें। नेक्स्ट ब्रीथिंग आपको करना है रैबिट ब्रीथिंग। धीरे से आपको डाउन जाना है। सेम पोजीशन ही रहेगी जैसे आपने डॉग ब्रीथिंग करी थी, सेम वही पोजीशन रहेगा। आपको इनहेल करना है। आपकी जो टंग होगी, आपके जो लोअर लिप है उसके अंदर की ओर प्रेस्ड करके रखना है टंग को। देन आपको एक्सेल एक्सेल कंटिन्यू करना है। इनहेल, वापस आ जाएं। सेकेंड राउंड, इनहेल, एक्सेल, डाउन। इनहेल, वापस। ओके, धीरे से अपने दोनों नीज के बीच में गैप करेंगे। नेक्स्ट ब्रीथिंग वी विल प्रैक्टिसिंग लायन ब्रीथिंग। सो फर्स्ट एक्सेल करते हुए आपको डाउन जाना है। इनहेल करना है, हैंड्स की पोजीशन ये रहेगी। इनहेल करें, धीरे से वापस आ जाएं। रिलैक्स एंड देन नॉर्मल पोजीशन में बैठ जाएंगे। देन नमस्ते एंड थैंक यू सो मच।